अस्सलाम वालेकुम गाइस, जैसे आप मुझे जानते हो मैं कादिर भाई कुत्ता। तो आज मैं आपको गिराड़ी के बारे में मुकम्मल तफसील के साथ समझाऊंगा कि गिराड़ियों को किस तरह फिट कर सकते हो आप। काउंटर शाफ्ट होता है, काउंटर शाफ्ट में एक बुश आता है, बुश के साथ साथ एक वाश गिराड़ी आता है। पहला गेयर का गिराड़ी होता है, पहला गेयर का गिराड़ी बड़ा होता है। उसके बाद इसके ऊपर एक वाश बुश लगा दिया, बुश लगाने के बाद एक गिराड़ी लगा दिया, गिराड़ी लगाने के बाद एक वाशल आता है इसके ऊपर, वाशर लगाने के बाद एक लाक आता है इसके ऊपर। लाक लगाने के बाद इसका दूसरा गियर का गिराड़ी लगता है। ध्यान से कि ये फिंगर वाला जो साइड है इसको ऊपर रख देना, बाकी नक्के वाला साइड नीचे रख देना। और इसके ऊपर वाशर नहीं आता है, सिर्फ एक लाक आता है। लगा दिया, जैसा कि अभी आपको मैं फिट करके दिखा रहा हूँ आज तफसील के साथ। इसका ये नक्के आता है यहाँ पे कांचा लाक का, तो लाक का यहाँ पे लगा दिया। ये हो मेन शाफ्ट। इसके दूसरा गिराड़ी आता है तीसरे नंबर का, तीसरे नंबर के साथ एक वाशल और आता है इसके साथ, वाशल लगा दिया। वाशल के बाद ये नक्के वाला हिस्सा नीचे आएगा और इसमें यूं फिट होएगा और इसमें काम करना शुरू कर देगा। और इसके ऊपर एक वाशल और आता है, ये होता है चौथे गियर का गिराड़ी। चौथे गिराड़ी का अभी ये हो गया, दूसरा एक शाफ्ट क्लियर हो गया। अभी दूसरे शाफ्ट का नंबर है, इसमें आता है सबसे पहले ये गिराड़ी। इसका एक गिराड़ी इसके अपने साथ होता है, एक दूसरा आ जाता है इसके ऊपर। और दूसरे गिराड़ी में एक वाशल आ जाता है, फिर से एक लाक आ जाता है इसके ऊपर। अब ये तीसरे गियर का गिराड़ी जो है ना, ख्याल से इसका जो नक्के वाला हिस्सा है ना ऊपर होता है और इसका फिंगर वाला हिस्सा नीचे होता है इसका, यूं। और इसमें भी एक लाक आ जाता है। लाक लगाने के बाद एक लाक लगता है इसके ऊपर। फिर इसका एक वाशल और आ जाता है इसके ऊपर, एक वाशल और आ जाता है इसके ऊपर, इधर लाक के ऊपर बैठ जाता है। फिर इसके ऊपर एक और वाशल आ जाता है। फिर ये दोनों काम करते यूं। फिर एक वाशल यहाँ पे आ जाता है और एक वाशल यहाँ पे आ जाता है। ये हो गया गेयर गुच्छा मुकम्मल तैयार। आप देख सकते हैं बिल्कुल तैयार हो गया है।